तो व्हाट इज वेंटिलेटर? तो मैकेनिकल वेंटिलेटर इज़ इंडिकेटेड इन पेशेंट विद एक्यूट रेस्पिरेटरी फेलियर, यानी कि जब पेशेंट में एक्यूट रेस्पिरेटरी फेलियर होता है तब उसे वेंटिलेटर पे डाला जाता है। या फिर व्हेन दे आर अनेबल टू मेंटेन एडिकेट ऑक्सीजनेशन एंड टू रिमूव कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि वो प्रॉपर एक ऑक्सीजन सेचुरेशन मेंटेन नहीं कर पा रहे पेशेंट, या उसको कार्बन डाइऑक्साइड प्रॉपर वॉश आउट नहीं हो पा रही है बॉडी से, लंग्स से, तब हम उसे पेशेंट को वेंटिलेटर पे डालते हैं। इट प्रोवाइड एल्व्यूलर वेंटिलेशन मैकेनिकली बाय हेल्प ऑफ वेंटिलेटर, यानी कि वेंटिलेटर क्या करता है, ये एल्व्यूलर वेंटिलेशन प्रोवाइड करते हैं, यानी कि जो हमारे एल्व्यूलाई होते हैं, जो लंग्स की स्मॉलेस्ट यूनिट है, स्मॉलेस्ट एंड फंक्शनल यूनिट है, उसको ये ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड वॉश आउट करते हैं। कैसे करते हैं? दे जनरेट गैस फ्लो बाय क्रिएटिंग अ पॉजिटिव प्रेशर ग्रेडियंट, यानी कि नॉर्मली होता क्या हमारे लंग्स में, अगर हमारी लंग्स की फिजियोलॉजी में आपको थोड़ा बताऊं तो हमारे लंग्स के अंदर एक नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है और जो हमारा आउटसाइड जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से हम जानते हैं कि जो गैस होती है वो हाई प्रेशर टू लो प्रेशर फ्लो करती है। तो जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर हाई है और हमारे लंग्स के अंदर प्रेशर लो है, तो गैस कहाँ से फ्लो करेगी? हाई प्रेशर टू लो प्रेशर, यानी कि वो एटमॉस्फेरिक एयर क्या होती है? सक इन होती है हमारे लंग्स के अंदर। लेकिन जब हम वेंटिलेटर की बात करते हैं तो ये पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन है। पॉजिटिव प्रेशर का मतलब क्या है? यहाँ पे हम प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं विद द हेल्प ऑफ वेंटिलेटर। तो इसमें जैसे कि लिखा भी है, दे जनरेट गैस फ्लो बाय क्रिएटिंग अ प्रेशर ग्रेडियंट बिटवीन प्रॉक्सिमल एयरवे एंड द एल्व्यूलाई। तो उसके बाद अब हम देखते हैं कि मतलब अगर पेशेंट में क्या क्या होना चाहिए कि पेशेंट में हम वेंटिलेटर यूज करें। तो उसका जीसीएस स्केल जो होता है वो लो होता है। जीसीएस यानी ग्लासको कोमा स्केल हम देखते हैं, अगर ये लेस देन 8 होता है तो हम पेशेंट को वेंटिलेटर पे पुट करते हैं। अगर इम्पेयर्ड ऑक्सीजनेशन है, जैसे मैंने आपको पहले बताया, अगर उसका ऑक्सीजन सेचुरेशन मेंटेन नहीं हो पा रहा है तो भी हम उसे पेशेंट को वेंटिलेटर पर डालते हैं। और अगर CO2 रिटेंशन यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड प्रॉपर वॉश आउट नहीं हो पा रही है तो भी पेशेंट को वेंटिलेटर पे डाला जाता है। अब इससे पहले कि हम वेंटिलेटर को समझें उससे पहले आपको वॉल्यूम और प्रेशर के बारे में पता होना चाहिए कि जो वेंटिलेटर होते हैं उसमें जो वॉल्यूम है और प्रेशर है उसका क्या कंसेप्ट होता है। तो जब वेंटिलेटर की हम बात करते हैं तो वहाँ पे वॉल्यूम और प्रेशर में से हम केवल एक ही चीज़ एक टाइम पे सेट कर सकते हैं, हम दोनों चीज़ों को हम अपने कंट्रोल में नहीं ले सकते। यानी कि सपोज़ अगर हम वॉल्यूम को कंट्रोल कर रहे हैं तो फिर प्रेशर जो होगा वो वेंटिलेटर खुद कंट्रोल करेगा, और अगर हम प्रेशर को सेट कर रहे हैं तो फिर वॉल्यूम वेंटिलेटर कंट्रोल करता है। तो लेट सपोज हमने वॉल्यूम को करा कांस्टेंट, यानी कि हमने वॉल्यूम को सिलेक्ट किया, तो अब प्रेशर इसमें क्या है? वेरिएबल है। प्रेशर कौन सेट करेगा? वेंटिलेटर करेगा। जैसे कि हमने वॉल्यूम हमें देना है 500 ml का टाइडल वॉल्यूम। अब इस केस में अब ऐसा क्यों होता है, यानी कि वॉल्यूम और प्रेशर हम दोनों एक साथ क्यों नहीं सेट कर सकती है? ऐसा इसलिए होता है कि सपोज़ अगर वॉल्यूम हमें 500 ml देना है किसी पेशेंट में और उसके जो लंग्स है वो स्टिप है, यानी कि उसकी जो कंप्लाइंस है लंग्स का वो उसका कम हैगा, तो इस केस में क्या होगा? इस केस में जो वेंटिलेटर है उसे 500 ml वॉल्यूम को देने के लिए ज़्यादा प्रेशर की ज़रूरत होगी, तो उसे प्रेशर ज़्यादा देना पड़ेगा। और वहीं अगर उसके जो लंग्स है वो ज़्यादा कंप्लाइंट है, ज़्यादा इलास्टिक है, ज़्यादा कंप्लाइंट होने की वजह से वो क्या करेगा? कम प्रेशर पे भी उस वॉल्यूम को पेशेंट को डिलीवर कर देगा। तो इसलिए हम एक टाइम पे वॉल्यूम और प्रेशर कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। अगर मान लो हम वॉल्यूम को वेरिएबल करते हैं और प्रेशर कांस्टेंट करते हैं, यानी कि हम प्रेशर को फिक्स कर देते हैं और वॉल्यूम फिर उस केस में क्या होगा? वेंटिलेटर कंट्रोल करेगा कि कितना वॉल्यूम जाना चाहिए। लेट सपोज हमने अगर प्रेशर को 10 mmHg फिक्स कर दिया, तो इस केस में जो वॉल्यूम होगा वो कौन डिसाइड करेगा? वो वेंटिलेटर डिसाइड करेगा। अगर मान लो कंप्लाइंस कम है लंग्स का, यानी लंग्स स्टिफ है, तो जो 10 mmHg प्रेशर है उस पे जो वॉल्यूम है वो क्या होगा? कम जाएगा, क्योंकि स्टिफ है लंग्स, वो ज़्यादा इन्फ्लेट नहीं कर सकते, तो इसलिए कम वॉल्यूम देगा वेंटिलेटर। और अगर उसके लंग्स ज़्यादा कंप्लाइंट है तो उस केस में वॉल्यूम ज़्यादा जाएगा, तो वॉल्यूम इंक्रीज़ हो जाएगा। तो ये चीज़ें होती है जो हमें समझनी ज़रूरी है वेंटिलेटर को जानने से पहले। अब हम इसके बाद आते हैं मोड्स के ऊपर कि वेंटिलेटर से कितने मोड्स होते हैं। तो मेनली जो वेंटिलेटर में मोड्स की बात करें तो 4 टाइप के होते हैं। फर्स्ट होता है कंट्रोल मैंडेटरी वेंटिलेशन, जिसके अंदर की मैंडेटरी ही
देखो नाम से इसमें आपको पता चलेगा कंट्रोल मैंडेटरी, यानी कि इसमें कि जो वेंटिलेटर है वो पूरा का पूरा कंट्रोल वेंटिलेटर के हाथ में, उसमें पेशेंट कुछ भी ट्रिगर नहीं कर रहा, उसमें जो ब्रीथ है पेशेंट की वो कोई भी ट्रिगर नहीं हो रही है, उसमें सब कुछ उसकी रेस्पिरेटरी रेट, कितना टाइडल वॉल्यूम जाएगा, सब वेंटिलेटर कंट्रोल करेगा। उसके बाद आता है असिस्ट कंट्रोल मोड, जिसमें कि वेंटिलेटर ओनली असिस्ट करता है और इस केस में पेशेंट थोड़ी थोड़ी ब्रेथ ट्रिगर करता है, यानी कि ब्रेथ उसमें इनिशिएट होना शुरू होती है। उसके बाद आते हैं सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन, जिसके अंदर वेंटिलेटर और पेशेंट के बीच सिंक्रोनाइजेशन होता है, यानी कि वेंटिलेशन सेंस करता है कि पेशेंट अपने आप से ब्रेथ लेने की कोशिश कर रहा है कि नहीं। अगर पेशेंट अपने आप से ब्रेथ लेने की कोशिश करे तो उस टाइम वेंटिलेटर अपने आप कोई भी ब्रेथ नहीं देता है। और फिर लास्ट में हम जब पेशेंट, यानी जब सर्जरी ख़त्म होने वाली होती है, जब हमें लगता है अब सर्जरी इज़ अबाउट टू एंड, तो उस समय हम पेशेंट को स्पॉन्टेनियस मोड पे शिफ्ट कर देते हैं, जिसके अंदर पेशेंट खुद से ब्रेथ इनिशिएट करता है और ट्रिगर करता है। तो अब हम इन्हें थोड़ा डिटेल में जानेंगे मोड्स क्या होते हैं, तो देखते हैं इनके बारे में। तो ये हमारा वेंटिलेटर है, इसकी डिस्प्ले कुछ इस प्रकार दिखाई देती है। तो सबसे पहले जो वेंटिलेटर होता है उसकी सेटिंग में हमें दो चीज़ें सेट करनी होती हैं, एक तो टाइडल वॉल्यूम और दूसरा रेस्पिरेटरी रेट। तो जैसे कि आप ये इसके फंक्शन और ये इसकी डिस्प्ले देख सकते हो, तो ये हमारा टाइडल वॉल्यूम है, वीटी लिखा है, इसे हम टाइडल वॉल्यूम बोलते हैं। टाइडल वॉल्यूम नॉर्मली कितना होना चाहिए, ये हम बॉडी वेट के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं। तो जो नॉर्मली हम बॉडी वेट लेते हैं वो 6 to 8 ml पर kg लेते हैं, वो भी आइडियल बॉडी वेट IBW। आइडियल बॉडी वेट अब कैसे कैलकुलेट किया जाता है, तो जो आइडियल बॉडी वेट होता है, जो मेल होता है, मेल के केस में 50 kg प्लस 2.3 फॉर एवरी इंच ओवर 5 फीट, यानी कि अगर 5 फीट का कोई आदमी है तो उसका 50 kg तो हम लेंगे ही, प्लस में अगर 5 फीट से वो कितना इंच एक्स्ट्रा है, फॉर एग्जांपल अगर वो 5 फीट 1 इंच का है तो इसका बॉडी वेट कितना हो जाएगा 50 प्लस में 2.3, 52.3 kg उसका आइडियल बॉडी वेट होगा। और अगर पेशेंट फीमेल है तो फीमेल के केस में जो हम लेते हैं वो 45.5 kg प्लस 2.3 फॉर एवरी इंच ओवर 5 फीट लेते हैं। ठीक है, तो ये हमारा हो गया टाइडल वॉल्यूम। और दूसरी चीज़ जो हम वेंटिलेटर के अंदर सेट करते हैं वो होता है रेस्पिरेटरी रेट। तो रेस्पिरेटरी रेट भी मैं आपको जैसे दिखा देता हूँ, ये हमारी रेस्पिरेटरी रेट है, दिख रही है, RR लिखा हुआ है। ये नॉर्मली जो पेशेंट की होती है वो 12 to 14 के बीच में होती है, हम 14-15 रख के चलते हैं। लेकिन दो कंडीशन होती है जिसमें हमें रेस्पिरेटरी रेट को लो ये ज़्यादा करना पड़ सकता है, जैसे कि अगर पेशेंट को COPD है या फिर वो अस्थमा का पेशेंट है तो उसमें हम इसे 12 to 14 के बीच में ही रखते हैं। लेकिन अगर ARDS है, ARDS यानी एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, उसमें हम जो ये रेस्पिरेटरी रेट है उसको 18 to 20 यानी कि हायर साइड रखते हैं। या फिर उसे कोविड निमोनिया है तो उसमें भी हम रेस्पिरेटरी रेट को 18 to 20 के बीच में रखते हैं। और टाइडल वॉल्यूम मैंने आपको बता दिया 400 से ये 500 के बीच में रहता है, ये हम अपने अकॉर्डिंग देख लेते हैं पेशेंट को, उस हिसाब से हम सेट करते हैं। उसके अलावा FiO2 क्या होता है, FiO2 होता है फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, यानी कि जो हम एयर ले रहे हैं उसके अंदर कितना ऑक्सीजन है, कितना परसेंटेज है ऑक्सीजन का। तो जैसा कि आप सब जानती हो कि नॉर्मली जब हम ब्रीथ करते हैं तो जो एटमॉस्फेरिक एयर होती है उसमें 21% ऑक्सीजन होती है। लेकिन जब हम पेशेंट को वेंटिलेटर पे डालते तो वेंटिलेटर पे डालने का मतलब ही होता है कि हमें ऑक्सीजन सेचुरेशन जो उसका ड्रॉप हो रहा है उसको इंक्रीज़ करना है, तो इसलिए हम FiO2 को 80 to 90% के बीच में रखते हैं। फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं पीप, ये दिख रहा है पीप, पीप कितना होना चाहिए नॉर्मली, ये होना चाहिए 4 to 5 के बीच में। अब पीप होता क्या है, पीप होता है पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर। Positive and expiratory pressure is the pressure exerted by the ventilator at the end of the expiration to open the alveoli, to keep open the alveoli, यानी कि हमें एल्विलाई को कोलेप्स होने से उसे प्रिवेंट करने के लिए कि एल्विलाई कोलेप्स ना हो जाए तो हम पीप प्रेशर मेंटेन करते हैं। 4 to 5 सेंटीमीटर ऑफ वाटर होता है ये नॉर्मली, इसको हमें मेंटेन करना पड़ता है, क्योंकि अगर हम पीप प्रेशर मेंटेन नहीं करेंगे तो एट द एंड ऑफ एक्सपीरेशन जो हमारे एल्विलाई हैं वो कोलेप्स हो जाएंगे और इट विल बी डिफ़िकल्ट फॉर अ वेंटिलेटर टू
ओपन इट अगेन, ठीक है। तो ये पीप होता है। अब हम पी पीक के बारे में जानते हैं कि पी पीक क्या होता है। तो नॉर्मली जो इसकी वैल्यू होती है पी पीक की, वो हम 30 से बिलो रखते हैं, यानी 30 से नीचे रखते हैं। पी पीक का मतलब होता है इंक्रीज इन रेसिस्टेंस। अब ये क्यों होता है, यानी कि रेसिस्टेंस क्यों इंक्रीज होता है, तो इसके कई सारे कारण होते हैं। पहला होता है ब्लॉकेज ऑफ वेंटिलेटर ट्यूबिंग, यानी कि वेंटिलेटर की जो ट्यूबिंग है, यानी जो ब्रीथिंग सर्किट है, उसके अंदर अगर ब्लॉकेज हो जाता है तो उससे रेसिस्टेंस बढ़ जाते हैं, यानी कि जो फ्लो है वो प्रॉपर वॉल्यूम डिलीवर नहीं हो पाता पेशेंट को, तो उस वजह से भी पी पीक वैल्यू हमारी इंक्रीज हो जाती है। या फिर ट्यूबिंग के अंदर वाटर है, यानी कि ह्यूमिडिफाई है उसके अंदर, या ब्लॉकेज ऑफ एचएमई फिल्टर, एचएमई फिल्टर होता है एक, जिसके अंदर ब्लॉकेज होने की वजह से भी पी पीक की वैल्यू इंक्रीज हो जाती है। या फिर जो हमारी एंडोट्रेकियल ट्यूब होती है उसके किंकिंग होने की वजह से भी पी पीक की वैल्यू बढ़ती है। इसके अलावा ब्रोंकोस्पाज्म और सिक्रीशन जैसे कारण है जिससे पी पीक की वैल्यू हमारी बढ़ती है। तो हमें देखना होता है कि अगर हमारी पी पीक की वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो इस केस में हम जो पेशेंट होता है उसको प्रेशर सपोर्ट पे या प्रेशर कंट्रोल पे डालते हैं। प्रेशर कंट्रोल पे हम शिफ्ट कर देते हैं, पेशेंट को रख देते हैं, ताकि उससे क्या है जो एक मतलब एक कांस्टेंट प्रेशर के साथ फिर वो वॉल्यूम डिलीवर होता है, जो भी ऑक्सीजन हम प्रोवाइड कर रहे हैं पेशेंट को। तो ये पी पीक होता है। इसके अलावा हम एक और चीज़ देखते हैं, पी पीक और पी प्लेटियो के बीच में क्या डिफरेंस है। जो नॉर्मली ग्राफ होता है, अगर पी पीक और पी प्लेटियो में डिफरेंस ज़्यादा है तो वो रेसिस्टेंस को शो करता है, ठीक है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पी पीक और पी प्लेटियो में डिफरेंस कम है लेकिन फिर भी पी पीक की वैल्यू ज़्यादा है। फॉर एग्जांपल पी पीक 40 है और पी प्लेटियो 35 है। अब इस केस में इन दोनों में डिफरेंस कम है लेकिन वैल्यू तब भी पी पीक की 40 है, यानी कि वो हायर साइड है। तो इसके क्या कारण हो सकते हैं, तो इसका कोज हो सकता है ARDS, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, या फिर पल्मोनरी एडीमा हो सकता है, या फिर पल्मोनरी फिब्रोसिस हो सकता है। तो ये कई सारे इसके कोज होते हैं, रीज़न होते हैं। तो हम थोड़ा सा वेंटिलेटर्स के मोड्स के बारे में जानते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया था, इसमें CMV मोड होता है, जो फर्स्ट मोड होता है कंट्रोल मैंडेटरी वेंटिलेशन। इसके अंदर हम क्या करते हैं, इसके अंदर हम एक कांस्टेंट वॉल्यूम और कांस्टेंट रेट को सेट करते हैं, यानी कि जो हमारा टाइडल वॉल्यूम है हम उसे कांस्टेंट देते हैं, फिक्स कर देते हैं कि फॉर एग्जांपल 500 ml हमें जो वॉल्यूम है एयर का वो डिलीवर करना है। और जो रेट होती है यानी कि 14 या 15 के बीच में हम रेट को भी इसमें डिटरमाइन फिक्स कर देते हैं, ठीक है। और इन CMV मोड वेंटिलेटर कंट्रोल एवरीथिंग, यानी कि CMV मोड में हर चीज़ कौन कंट्रोल करता है, वेंटिलेटर कंट्रोल करता है। और इसमें पेशेंट कैन नॉट ट्रिगर ब्रीथिंग, ठीक है, पेशेंट अपने आप से कोई भी ब्रेथ ट्रिगर नहीं कर पाता है। लेकिन इस मोड के कई ड्रॉबैक्स हैं, जैसे कि एट्रोपी ऑफ रेस्पिरेटरी मसल्स, यानी कि रेस्पिरेटरी मसल्स वीक हो जाती है लंबे टाइम तक अगर पेशेंट वेंटिलेटर पे है। और ये इट कैन कोज बेरोट्रामा, ये बेरोट्रामा भी कर सकता है। और अगर बाय चांस एक्सीडेंटल डिसकनेक्शन हो जाए वेंटिलेटर से पेशेंट का, यानी कि वेंटिलेटर की जो ट्यूब्स है वो गलती से डिसकनेक्ट हो जाए, तो इस केस में क्योंकि पेशेंट अपने आप से तो ब्रीथ इनिशिएट कर नहीं पा रहा, तो उस केस में पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो इसके CMV मोड के कई ड्रॉबैक्स होते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आता है असिस्ट कंट्रोल वेंटिलेशन। असिस्ट कंट्रोल वेंटिलेशन भी ऑलमोस्ट CMV मोड की तरह ही है, बस इसमें डिफरेंस ये होता है कि इसमें पेशेंट थोड़ी बहुत ब्रीथिंग ट्रिगर करता है। तो इसलिए हम बैकअप के रूप में जो रेस्पिरेटरी रेट है वो 12 के आसपास, नॉर्मली 12 ब्रेथ पर मिनट हम सेट कर देते हैं। अब लेकिन असिस्ट कंट्रोल वेंटिलेटर की भी कुछ ड्रॉबैक होती हैं। जैसे इसमें क्या ड्रॉबैक है कि अब मैंने आपको बताया कि इसमें पेशेंट अपने आप से कुछ ब्रेथ ट्रिगर कर रहा है, उसके अलावा जो हमने एक मिनिमम रेस्पिरेटरी रेट सेट कर रखी है 12 पे, तो वो भी वेंटिलेटर से प्रोवाइड करेगा ही, वो मैंडेटरी है। जो ब्रेथ हमने सेट कर दी है कि 12 ब्रेथ पर मिनट जाएंगी। तो इसमें क्या होता है, पेशेंट ट्रिगर ब्रेथ मोर ऑफन देन पेशेंट विल डेवलप रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस, यानी कि अगर ज़्यादा वो ब्रेथ ट्रिगर कर रहा है पेशेंट तो वो रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस हो सकता है। तो ये असिस्ट कंट्रोल वेंटिलेशन का एक ड्रॉबैक होता है। इसके अलावा हम बात करते हैं SIMV मोड की, यानी सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन। इसके अंदर भी हम जो वॉल्यूम होता है, रेट होता है, उसे एक फिक्स कर देते हैं, कांस्टेंट कर देते हैं। इसके अंदर क्या होता है, जो पेशेंट है वो अपने आप से ब्रेथ को ट्रिगर करता है, इनिशिएट करता है, और बीच बीच में वेंटिलेटर जब सेंस करता है कि पेशेंट ब्रेथ नहीं ले रहे तो उस टाइम वो ब्रेथ देता है, जो ब्रेथ दी जाती है। बाकी इसमें पेशेंट अपने आप से ब्रेथ इनिशिएट करता है। तो ये SIMV मोड होता है,
ठीक है। इसके अलावा हम बात करें तो SIMB मोड के बाद जो हमारा मोड आता है वो है स्पॉन्टेनियस मोड। अब स्पॉन्टेनियस मोड में क्या होता है, ऑल एफर्ट्स एंड ब्रेथ बाय पेशेंट, यानी कि सारे की जो ब्रेथ है, जो एफर्ट्स है वो पेशेंट खुद करता है। बस इसमें वेंटिलेटर का काम होता है पेशेंट को सपोर्ट करना। वेंटिलेटर जस्ट सपोर्ट ईच ब्रेथ बाय प्रोवाइडिंग प्रेशर। तो ये हमारे स्पॉन्टेनियस मोड होता है। वीनिंग के लिए होता है। वीनिंग का मतलब पेशेंट जब सर्जरी के बाद पेशेंट को अब होश में लाने, हमें उसे वापस अवेक करना है, कॉन्शियस हो रहा है पेशेंट, तो उस टाइम हम स्पॉन्टेनियस मोड पे वेंटिलेटर को डाल देते हैं। ठीक है, तो ये हमारे मोड्स हो गए वेंटिलेटर के। अब क्योंकि जब हम वेंटिलेटर की सेटिंग करते हैं तो केवल हम टाइडल वॉल्यूम, रेस्पिरेटरी रेट और केवल हम पेशेंट किस स्टेज में है सर्जरी के, क्या कॉन्शियसनेस का लेवल, केवल यही डिपेंड नहीं करता, हम उसका ABG सैंपल भी डिटरमाइन करता है कि उसकी ABG की रिपोर्ट क्या है। वो सब देख के उसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करते हैं कि हमें क्या टाइडल वॉल्यूम रखना है, क्या रेस्पिरेटरी रेट फिक्स करनी है। उस हिसाब से हम वेंटिलेटर को कंट्रोल करते हैं कि हमें प्रेशर सपोर्ट पे रखना है या फिर हमें वॉल्यूम कंट्रोल पे रखना है। जैसे कि नॉर्मल अगर हम ABG की बात करें तो ABG में हम देखते हैं कि pH वैल्यू क्या है। जो नॉर्मल pH होती है वो 7.35 के आसपास होती है। हम PaCO2 लेवल देखते हैं कि ये लेस देन 45 mmHg होना चाहिए। हम PO2 देखते हैं जो कि 60 to 80 के बीच में होना चाहिए। तो ये सारी बातें इसमें इंक्लूड होती हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। फिर हम मिलते हैं बाद में अगली वीडियो के साथ।